जैसा कि हम सभी जानते हैं कि हमारे हिंदू समाज में ग्रहों और राशियों को बहुत ही महत्व दिया गया है। महत्व इसलिए है क्योंकि दुनिया में हर इंसान सुखी रहना चाहता है, हर रोज मेहनत करता है, अपने भविष्य को वर्तमान से अच्छा करने के लिए, खुद को दूसरों से ज़्यादा धनी बनाने के लिए बहुत से उपाय भी करता रहता है। इंसान की राशि और उसके ग्रहों की चाल का असर सीधा उसके भविष्य पर पड़ता है, इसलिए राशियां इंसान के जिंदगी में अहम होती हैं। ग्रहों और राशियों से जुड़ी बहुत सी बातें आम व्यक्ति को नहीं पता होती हैं और शायद आपको ये भी पता ना हो कि इंसान की राशि और ग्रह के दूसरे से जुड़े हुए होते हैं। ग्रहों की दशा बदलने से राशियों की दशा भी बदलती है और इन्हीं बदलाव की वजह से इंसान का जीवन कभी खुशियों से भरा होता है तो कभी परेशानियों से। शनि भगवान को न्याय का देवता कहा जाता है। अगर इनकी किसी भी राशि के जातक पर बुरी नज़र पड़ जाती है तो वो इंसान अपनी समस्याओं को ही सुलझाने में पूरा जीवन व्यतीत कर देता है, और वहीं अगर इनकी कृपा बन जाती है तो इंसान बहुत ही कम मेहनत किए बिना ही अपने जीवन में तमाम सुखों की प्राप्ति कर लेता है और उसका जीवन सुखमय बन जाता है। ज्योतिष के अनुसार आज रात से शनिदेव की कुछ राशियों पर अपनी कृपा बरसाने वाले हैं, जिसके प्रभाव से आने वाले 21 साल तक इन राशियों के जातकों के जीवन में खुशियां ही खुशियां भर जाएंगी। आज हम आपको उन राशियों के बारे में बताने जा रहे हैं जिनके ऊपर आज रात से आने वाले 21 साल तक शनिदेव की कृपा बनी रहेगी। तो चलिए आपको बताते हैं उन भाग्यशाली राशियों के बारे में। पहला, कन्या राशि। कन्या राशि के जातकों के लिए आज रात से अगले 21 साल तक काफ़ी भाग्यशाली रहेंगे, क्योंकि शनिदेव इन लोगों पर काफ़ी मेहरबान रहेंगे और आज रात से इनके जीवन में एक अलग परिवर्तन भी देखने को मिलेगा। शनिदेव इन राशि के लोगों से खुश होकर उनके सभी दुख और दर्द को दूर कर देंगे। आपको कार्य क्षेत्र में सफलता प्राप्त होगी। शनिदेव आपके जीवन के सभी कष्टों का अंत भी करेंगे। धन से जुड़ी हुई सभी समस्या का निवारण होगा। आपके बिगड़े हुए काम बनेंगे। दूसरा, कुंभ राशि। कुंभ राशि के जातकों के लिए शनिदेव आज रात से 21 साल तक मेहरबान रहेंगे। आपके घर में धन की वर्षा होगी। जिन लोगों की आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं है उनके आय कमाने के नए रास्ते खुलेंगे। आपको संतान से जुड़ी हुई खुशखबरी मिल सकती है। आपका परिवार में खुशी का माहौल बना रहेगा। आप अपने घर वालों के साथ कहीं घूमने का प्लान बना सकते हैं। व्यापार करने वालों को खूब सफलता भी मिलेगी। नेक्स्ट 9 स्पिरिचुअल से विनीत राय की रिपोर्ट।